زي باكل العربي. السلام عليكم. وعليكم السلام. جی زی بھائی کیا حال چال ہے آپ کے؟ بڑی عزت سے سلام کر رہے ہو، خیر ہے؟ میں دراصل بلاگ بنا رہا ہوں تو اس لیے تھوڑا سا نو عزت. میں سمجھ گیا. ہاں جی، تو بتائیں پھر کیا سین ہے آپ کا؟ نہیں نہیں ابھی بھی بہت جوان ہے، بالکل ہیرو ہیں، تو ابھی بھی ان کے جو ہے شوٹس وغیرہ چلتے رہتے ہیں. خیر بزی بندے ہیں بہت. بس ٹھیک ہے، میں نہیں بتاؤں گا، پکا کلوز ہے میری بات. تو پھر چلیں ٹکٹس لینے کے لیے. بس ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں. سرپرائز ہے، ٹکٹس کہاں کے جائیں گے ان شاء اللہ ان کو بتائیں گے پھر. بس میں آ رہا ہوں آپ کے پاس. اوکے، اللہ حافظ. میں نے بات کاٹ دوں گی، سوری زیب بھائی اگر آپ دیکھ رہے ہو تو. سوری، چلے. السلام علیکم، مرحبا، ویلکم ٹو یوٹیوب چینل. مائی نیم از دانش احمد. سو آج ہے منڈے، ٹھیک ہے؟ اینڈ آج فائنلی میں جا رہا ہوں ٹکٹس لینے کے لیے، کسی اور شہر جانے کے لیے. فائنلی میرا پلان تھا کافی دنوں کا، پہلے میں بنا بھی رہا تھا. سو آج جا رہا ہوں، ان شاء اللہ ٹکٹس لیں گے. بڑا خوش ہوں، ابھی آپ کو سرپرائز ہے، بتاؤں گا نہیں، آپ مجھے کامنٹس میں خود ہی بتاؤ. تو گیس کرو آپ لوگ میں کہاں جا رہا ہوں. انکرا کے پاس ہی ہے، اتنا میں نے آپ کو ہنٹ دے دی ہے، باقی آپ لوگ مجھے خود بتاؤ. تو بس ابھی نکلتا ہوں، زیب بھائی کو جیسے میں نے بتایا ابھی ویٹ شیٹ کر رہے ہیں، تو نکلتا ہوں، پھر آپ کو ان شاء اللہ ملتا ہوں راستے میں. آ جائے. جی جی بھائی، کچھ بتا رہے تھے آپ. میں جی یہ بتا رہا تھا کہ یہ نقشہ ہے، یہ پورا ہم ابھی یہاں پہ. ہاں آگے نہیں بتانا ابھی، ہم نے کہاں جانا ہے، سرپرائز ان کے لیے. ادھر کہیں جا رہے ہیں. بالکل. زیب ذرا یہاں پر آئیں دو منٹ کے لیے. ذرا آپ ابھی یہ مجھے بتائیے، ابھی ہوا گیا پھر سے ہمارے ساتھ؟ او ہوا جی، یہ ہے، سب سے پہلے تو معذرت آپ سے بھی اور آپ کے کچھ ملینز میں جو چاہنے والے ہیں ان سے بھی، تھاؤزنڈز میں، یس تھاؤزنڈز میں، ان سے بھی. ہوا یہ جی، کہانی تھوڑی سی لمبی ہے. تو پہلے ہم آئے تھے یہاں پہ کوئی about a month ago. Yes, a month ago. About a month ago we were here to buy tickets for Konya. اس وقت مجھے میری ویکسینیشن نہیں ہوئی ہوئی تھی، ان ادر ورڈس مجھے ٹیکے نہیں لگے ہوئے تھے. تو ٹیکے لگے ہوئے تھے، تو ان سے میں نے وعدہ کیا کہ آپ کے کنیا کی خاطر میں ٹیکے لگوا لوں گا. تو لگوا لیے جی ہم خوشی خوشی. آج بارش ہو رہی ہے، موسم بڑا پیارا ہے، بڑا زبردست ہے. ہم آئے ہیں، میری ویکسینیشن کمپلیٹ ہو گئی ہے، میں نے وہ سرٹیفکیٹ نکالا ہے، بڑا اس کا جناب شو کرتے کرتے میں لے کے آیا میری ویکسینیشن ہو گئی ہے جی. اب ہم کنیا جائیں گے، ہمیں کنیا جانے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. قسمت کی ستم ظریفی جی، بارش میں بھیگتے بھگاتے آئے ہیں، لیکن ہمیں بالکل بھی جو ہے وہ بھیگا پن محسوس نہیں ہوا. کاؤنٹر پہ گئے ہیں، خوشی بڑی تھی اس ٹائم نا، بھیگاپن بھی محسوس نہیں ہوا. دانش بھائی کے تو چہرے سے لالیاں ٹپک رہی تھیں، میں نے پکڑ پکڑ کے واپس دیا، میں نے کہا جی لالیاں سنبھالے. تو وہ خاتون کے پاس گئے ہیں، خاتون نے جناب اپنا دانش بھائی سے پوچھا جی آپ کو ویکسینیشن ہوئی ہے؟ دانش کہا جی ہوئی ہے، یہ دیکھیں. مجھ سے پوچھا جی ہوئی ہے؟ میں نے کہا جی ہوئی ہے، یہ دیکھیں. وہ کہتی ہے آپ کی سیکنڈ ویکسینیشن ابھی جو ہے اس کا 14 days کا جو پیریڈ ہوتا ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوا، تو آپ کو لہٰذا ٹکٹ نہیں مل سکتی. تو مجھے پھر سیکنڈ ٹائم انہوں نے کنیا جانے سے جبری روک دیا جی. اور میں احتجاج کرتا ہوں، کریں گے احتجاج ابھی کریں. ایک مہینے کی پلاننگ کے بعد، مطلب لاسٹ منٹ آئیں، جیسے کہ زیب بھائی نے بتایا، پھر ایک مہینے تک میں پلاننگ کرتا رہا. میں اگر زیب بھائی کو تو ٹیکے لگ گئے ہیں، بس ٹیکے تو ان کے پورے ہو گئے ہیں، اب تو نکلنا ہے. پھر کیا ہوا جی، ٹھیک ہے تو لگ گئے، پھر آ گئے ہیں، پھر انہوں نے بولا کہ نہیں بھائی باؤ واپس، تم لوگ ابھی پورے نہیں ہوئے. نہیں جی، 14 days
पूरे नहीं हुए तो, लेकिन खैर अब तो मुझे सबसे बड़ा अफसोस पता क्या हो रहा है, मुझे ये कैंसिल होने का नहीं हो रहा कि सॉरी तो मिनट मुझे कैंसिल होने का नहीं हो रहा भाई, मेरी टिकट कैंसिल हुई नहीं, मुझे कौन सी है जो कैंसिल होगी यार, अब इतना तो ना बच्चे मेरा हो जाता है, मेरा हो गया था, मैं करवा लूँ मेरा हो गया होता है, लेकिन आपका नहीं होता। मुझे दुख जो हो रहा है ना सबसे ज़्यादा दुख वो इसी का हो रहा है कि जुहेब भाई ने अभी कहीं चले जाना है आउट ऑफ कंट्री, जिसकी वजह से फिर हमारा जो ट्रिप है वो हो नहीं पाएगा इकट्ठे का, मुझे सिर्फ ये दुख है और कुछ नहीं। लेकिन तो इंशाल्लाह आपने अवाम को मायूस नहीं करना, मैंने नहीं अभी मैंने चले जाना, इंशाल्लाह सोलो ट्रिप होगा मेरा, हमने कोनिया जाना है इंशाल्लाह, सोलो ट्रिप बता दिया कुछ सरप्राइज नहीं आगे, खैर सोलो ट्रिप होगा इंशाल्लाह, जाएंगे और मुझे कुछ सीखने को मिलेगा ट्रिप से और आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे लाजम, और हम उसके बाद कहीं और चलेंगे इंशाल्लाह, लाजम जाएंगे यार। तो अभी आपको ये सब स्टेशन दिखाते हैं, जैसे भाई स्टेशन का मैं देख रहा हूँ मतलब कि हमारे पाकिस्तान के एयरपोर्ट से ज़्यादा खूबसूरत स्टेशन पर मैं बात करता हूँ जी। पहले तो सारी आवाम को एक दफ़ा फिर LOL होने पर माजरत, अजी माशा LOL हो गया इधर, बस बहुत बड़ा हो गया, पहले छोटा हुआ था अब बड़ा हो गया, अब बड़ा हो गया। तो जी स्टेशन बिल्कुल ये इट लुक्स लाइक अ पार्ट ऑफ अ दुबई एयरपोर्ट, वो भी इसी तरह ही शीशे और ये जो ये डिज़ाइन बना हुआ है ये सारा दुबई एयरपोर्ट की तरह का ही है। बोले तो आई ऑलरेडी फील यू नो वेरी प्रिविलेज्ड टू बी हियर, ये बड़ा ज़बरदस्त यार। देखो तुर्की ने अगर तरक्की की है ना तो वो नज़र भी आती है, वो मतलब इनकी सड़कों पे, इनकी बिल्डिंग्स में, इनके निज़ाम में नज़र भी आती है। हमारे पाकिस्तान की तरक्की बस वो अखबारों में ही आती है कि जनाब वो रिकॉर्डिंग निकल आया 500 साल तक के हमारे पास जनाब कोयला पड़ा हुआ है, वो यार हमने फूंकना है उस कोयले को, हमारा वो रेल स्टेशन है, हमारा रेल स्टेशन वो गोरे बना के गए हुए हैं अभी तक वो बना हुआ है, ये इनका नया। और ये मैं ये पीस ऑफ इंफॉर्मेशन के ये जो ट्रेन स्टेशन है इट्स ओनली फॉर दी फास्ट ट्रेन, दिस इज़ YHT फास्ट ट्रेन, जो दूसरा इनका ओरिजिनल पुराना जो ट्रेन स्टेशन है वो इसकी बैक पे है। यार अभी हम दरअसल स्टेशन से बाहर निकले हैं और काफ़ी तेज़ बारिश चल रही है, जिसकी वजह से अभी हम थोड़ा सा वेट कर रहे हैं। मैं जो भाई वैसे बारिश कम होती है, यहाँ पास में एक बाज़ार है जहाँ से मुझे कुछ चीज़ें लेनी है, सस्ता बाज़ार है वो भी दिखाता हूँ अभी आपको, मैं इसके लिए भी आया हूँ, कोई नहीं कॉन्टेंट आपको मिलेगा, टेंशन नहीं लेना। बाकी शोर की वजह से मेरी आवाज़ ना सही आए तो फिर आपसे इंशाल्लाह मैं अभी दिखाता हूँ, बारिश कम होती है तो चलते हैं आपको सारा दिखाता हूँ। बारिश में भीग के आए हैं अभी, ठीक है, और अभी मैं जो भाई बाज़ार में घूम रहे हैं, मैंने बेल्ट लिया अपने लिए, मुझे बेल्ट चाहिए थी वैसे, और ये बाज़ार अभी है काफ़ी बड़ा है और काफ़ी अच्छा बाज़ार है, इधर काफ़ी ज़्यादा स्टफ है। जो भाई आप क्या बोलते हैं इस बाज़ार के बारे में? यार ये आपको शायद याद हो लाहौर में एक पैनोरामा होता है, हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली फोटोकॉपी है, बिल्कुल ऐसे ही है और काफ़ी अच्छा बड़ा मार्केट है। जैसे आपने बैंड ली है उसने आपको डील भी ऐसे की है जी, प्यारे भाई जी, प्यारे भाई जान, भाई जान बिल्कुल एग्जैक्टली है, बड़ा सर कम है बिल्कुल उसी तरह तो सारा कुछ सिस्टम यहाँ पर ऐसे था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा इधर है, इलेक्ट्रॉनिक है, कुछ भी चाहिए ना आपको यहाँ पर अवेलेबल है ना, ऐसे बता रहे हैं सारा। तो अभी मैं जो थोड़ा देखते हैं आपके शॉर्ट्स वगैरह मैं देखें अपने लिए और कुछ शॉर्ट्स ला लेते हैं तो फिर निकलते हैं यहाँ से हम लोग।
भी आपके भाई ने यहाँ पर ये देखें चांदी का लिया हुआ है, बड़ा मज़ेदार किस्म का, ये साथ अकीक है, अकीक है, और ये भाई ने भी लिया बड़ा मज़ेदार किस्म का। प्राइस आपको नहीं बताएंगे, बाद में बताएंगे। और अभी बाज़ार काफ़ी देख लिया हमने, काफ़ी एक्सप्लोर कर लिया, यही बाज़ार है सारा का सारा। अभी देखते हैं, अभी लग रही है, अब भूख लग रही है, चलते हैं वापस, वापस कह रहे हैं, चलते हैं खाना खाने। ठीक है, जी जुहैब भाई बताएं, टेस्ट करके जी, टेस्ट करके बताएं। कैसा लग रहा है आपको? यहाँ पर मुझे बताएं कैसी फील आ रही है, वो जो हमारे अपने ढाबे नहीं होते पाकिस्तान में, वही अंकरा में ढाबा, अंकरा में ढाबे हैं भाई, ये देखें मज़ेदार। और अगर किसी ने मुझसे मिलना हो, मैं पूरे अंकरा में ना मिलूं, तो मुझे इस ढाबे पे आके लाजम मिलेगा। चले आपके दोस्त से अजय भाई जी, थैंक यू सो मच, आपने इतना मज़ेदार मुझे डोनट खिलाया आज। ए बोल मैं ढाबों पे ज़रा कम जाता हूँ, पता नहीं क्यों, मुझे यहाँ पर कम आ रहा हूँ। ठीक है, मम्मी डैडी बच्चे हैं ना, मम्मी डैडी बच्चे नहीं है, मैं खाता रहता हूँ अक्सर, आपको पता ही तो है, लेकिन यहाँ पर नहीं आया था मैं, क्योंकि इसका टेस्ट तो जय भाई फिरते रहते हैं भाई, ये मुसाफिर बंदे हैं, घर नहीं बैठते हैं, जब भी फोन करो जय भाई कहाँ पर हो, यार मैं जरा उलूस आया हूँ जरा मैं। तो जय भाई ने मुझे रिकमेंड किया, नाम तो कोई नहीं है खैर, लेकिन ये मस्जिद है खातून जामी मस्जिद की बैकग्राउंड में, जहाँ पर वो मार्केट है कपड़ों की, वहाँ पर अगर कोई आना चाहता हो अंकरा में हो जरूर आएगा। टेस्ट में हमारा पाकिस्तान वाला टेस्ट है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार है, फुल स्पाइसी था, मुझे अभी मिर्ची लग रही है पूरी की पूरी। वन सेकेंड, थैंक यू सो मच, अभी हम चलते हैं घर वापस, क्योंकि 7 बजे यहाँ पर सारी मार्केटें बंद होने वाली है। इससे पहले कि हमें घर वाले भी घर से निकाल दें, हम चले जाना चाहिए। हाँ जी हाँ, चल जाना चाहिए, चले यार, ओके। तो भाई साहब मैं आ चुका हूँ घर वापस, ठीक है, और सही बताऊँ तो काफ़ी देर का आ चुका हूँ, अभी मुझे याद आया कि फाइन मतलब कि ब्लॉग भी एंड करना ही है, तो आगे लोग एंड करने के लिए। सो यहाँ पे कुछ बातें यार, अगर आज के लोग अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, और कमेंट्स लाजमी कीजिएगा कि ब्लॉग कैसा लगा है, कुछ मुझे अपने आइडियाज़ दीजिएगा तो ब्लॉग के ऊपर, तो लाजम कमेंट कीजिएगा, कमेंट्स आपको आप लोग के बहुत कम आते हैं, तो प्लीज़ ज़रा कमेंट्स आज कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। एंड बाकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजम सब्सक्राइब करो, और एक चीज़ हमारे पास नहीं हो चुकी है, ज्वाइन बटन, अगर आपको हमारी मेंबरशिप ज्वाइन करनी है मेरे चैनल के लिए, सिंपल से सीधे लफ्ज़ों में अगर आपने मेरे चैनल को सपोर्ट करना है तो आप जाइए और मेरे चैनल की मेंबरशिप खरीद लीजिए, तो मुझे सपोर्ट मिलेगी उससे, उससे फ़ायदा ये हो कि जब सपोर्ट मिलेगी मुझे तो मैं आप लोगों को ज़्यादा अच्छे लॉज दिखा पाऊँगा, अदर सिटीज़ जा पाऊँगा, जैसा कि मेरे भी प्लान्स कैंसिल हो ही जा रहे हैं। लेकिन अब इंशाल्लाह मैंने अब किया हुआ कि भाई सोलो ट्रैवल करूँगा, लेकिन अब जाऊँगा लाजम इंशाल्लाह, तो बहुत जल्द कोई के ब्लॉग आऊँगा उसके आएंगे। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा दो, ताकि जब भी ब्लॉग आए तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाए मेरे ब्लॉग का। तो अगर ये पसंद आया तो बस लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा, और जितना हो सके शेयर करना और कॉमेंट लाजमी कीजिएगा मुझे यार। बाकी अल्लाह हाफिज़, होती है आपसे अगले ब्लॉग में मुलाकात, अपना ख्याल रखिएगा, टाटा। Thank you.